गुड मॉर्निंग भाई। रात बस मैंने पता बस निकाल दी जैसे तैसे भी करके, क्योंकि अपने ट्रैक्टर पे बड़े वाला पंप फिट होने वाला है। कहाँ पर रखा? ये रखा। मेरी तबीयत थोड़ी डाउन होगी, गला गुला बैठ रहा, पता नहीं किस वजह से। तो फटाफट एक बारी इस सामान ना गाड़ी के अंदर रख ले और मिस्त्री तो पकड़ा दे ताकि उसने फिट कर दे। तब बाहर निकल के भाई ठीक हो?